भाई को राम राम। हाय, मेरा नाम हितेश गुप्ता है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। पहुंच गए डेंटर के पास। ये बलिनो गाड़ी है, ये डेंटिंग के लिए छोड़ी थी बजरंगी मोटर पे। बजरंगी मोटर है, ठीक है। ये डेंटर है राजकुमार भाई, इनने आधा काम कर दिया है, ठीक है। ये राजकुमार भाई ने पूरा ग्राइंडर व्राइंडर मारा है। कुछ बंदे होते हैं जो क्या करते हैं, बॉडी प्लर भर के और उसकी लाइनिंग पूरी सीधी कर देते हैं। हमने पूरा धोख वोक सब लगा के, जैसे बत्ती से वो करते हैं ना, सब उसको बिठाया पूरा। ये वन साइड पूरी दिस जो ये वन साइड डैमेज हो गई थी पूरी। ये पूरा साइड मेरा वाइड मेरा सब टूट गया था। ये फेंटर इज डैमेज, हेडलाइट इज डैमेज हो गई थी, ये लाइट वाइट सब डैमेज हो गई थी। और ये साइड देखो, ये पूरी ओके रिपोर्ट ये साइड है, पूरी ओके रिपोर्ट साइड है ये। बाकी और कहीं से गाड़ी नहीं लगी है, बाकी वन साइड लग गई थी, साइड में राइट में सब डैमेज है। भाई हमारे राजकुमार भाई डेंटर भाई है। डेंटर भाई हाई कर दो, इधर शक्ल दिखा के करो ना, हाय हाय कर दो, ठीक है भाई। फेंटर का तो मालूम नहीं है, फेंटर अभी कहाँ है भाई। ये इसका भी करवाएंगे। ये देख रहे हो क्या हालत है गाड़ी की, क्या हालत है गाड़ी की, देखो भाई। हमारे दीपक भाई हैं ये हमारे बंटी भाई के दोस्त है। बगल में एसेसरीज की दुकान है, नई वाली दुकान है एसेसरीज की। किस चीज़ की है? एसेसरीज की। चलो अच्छी बात है भाई, सारा पक्का ओके। चलो ठीक है जी, आगे प्रोसेस दिखाते हैं। जो ये पार्ट नंबर 1 है, फिर पार्ट नंबर 2 में दिखाएंगे कि इसकी सैंडिंग और बॉडी प्लर कैसे होता है, ठीक है। अब बाकी आपको देख सकते हो वीडियो। ओके, धन्यवाद। वीडियो देखने दें, थैंक यू सो मच। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। चलो।